सर मेरे कजन की एज 25 प्लस है, वो रात को सोते हुए दांतों से अजीब आवाजें निकालता है जो बहुत अनोइंग होती हैं। काइंडली कुछ बता दें। आपके कजन को ब्रूसिज्म है, BRUXISM। जैसी आपने हिस्ट्री बताई है, मोस्ट कॉमन कॉज इस चीज की ब्रूसिज्म ही है। सादा अल्फाज में से कहते हैं नाइट टीथ ग्राइंडिंग। इसमें जो पेशेंट होता है वो अपने ऊपर वाले दांतों को नीचे वाले दांतों के साथ सारी रात मलता रहता है, जिसकी वजह से घसीटने की आवाज आती रहती है मुंह से, और वो बहुत अनोइंग भी होती है। अगर आप चौक को ब्लैक बोर्ड पर रगड़ें तो जो आवाज आती है बिल्कुल वैसी ही आवाज ब्रूसिज्म में आती है। सबसे बड़ा मसला इस कंडीशन का ये होता है कि जो बंदा ये करता है उसके दांत चपटे हो जाते हैं और उसके दांतों का एनिमल डैमेज हो जाता है और वो अपनी रिजेस खो देते हैं, तो दांतों की फंक्शनल वैल्यू बहुत कम हो जाती है और केरीज होने के भी खदशे होता है और दांत का बहुत डिके हो जाता है और दांतों को रिप्लेस भी करवाना पड़ सकता है। इसका सबसे बेहतरीन ये है कि नाइट गार्ड्स मिलते हैं और रात को सोते हुए आपने अपने मुंह में रखने होते हैं, तो अगर आप रात को रगड़ने की कोशिश भी करेंगे तो आपके दोनों दांतों के दरमियान में वो आ जाएंगे और आपके दांत रगड़ नहीं खाएंगे। और अगर आप वीडियो कॉल पर मेरे साथ अपना मसला डायरेक्टली डिस्कस करना चाहते हैं तो मेरी ऑनलाइन अपॉइंटमेंट लें और चिल करें। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो ये